गॉड, इसकी खांसी फिर से शुरू हो गई। पिछले 1 घंटे में मैं इसे 4 बार कफ सिरप पिला चुकी हूँ, पर इसकी खांसी यकीन रुकने का नाम ही नहीं ले रही। भाभी, आपने घर में किसी चीज का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। घर की हर चीज परफेक्ट है, पर जब बात आती है अपने बच्चों की हेल्थ की, तो हम कॉम्प्रोमाइज क्यों करते हैं? ये ऑर्डिनरी कफ सिरप छोड़ो और ट्राई करो कीवा कोल्ड एंड कफ सिरप, जिसमें है वसाका, मुलेठी और कांताकारी के खास गुण, जो बाहर के पॉल्यूशन और बदलते मौसम में भी हमारे परिवार को स्वस्थ रखता है। कीवा कफ सिरप एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसमें वसाका, मुलेठी, कांताकारी, लसूदी, भ्रांगी, हंसराज, काइफल जैसी प्राकृतिक जड़ी बूटियों का मिश्रण शामिल है, जो सर्दी, खांसी, गले में खराश, फ्लू आदि के इलाज के लिए जाना जाता है। कीवा कफ सिरप में बाकी कफ सिरप्स के जैसा कोई ऐसा पदार्थ नहीं है जिससे आपको नींद आती है। पारंपरिक विधि से तैयार कीवा कफ सिरप एक एलर्जी विरोधक है। केवा कोल्ड एंड कफ सिरप, जो कससे खांसी और जुकाम की लगाम।